This is capital revenue expenditure. It's a basic topic, but it asks an exam for both of O and A levels. In O levels, it asks mostly for a 4 number, 6 number, or up to 8 marks. Capital and revenue expenditure. The topic belongs to expenditure. The topic is belongs to expenditures. Expenditures का मतलब सर खर्चे जो हम आम तौर से खर्चे करते हैं ये टॉपिक उस पर डिपेंडेंट है. एक्सपेंडिचर्स कैन बी ऑफ बिगर इन वैल्यू और शॉर्टर इन वैल्यू. Some have big in numbers while some have less in numbers. So we are going to differentiate between expenditures, capital expenditure and revenue expenditures. Expenditures, the capital expenditures and revenue expenditures. Capital expenditure and revenue expenditure. Let me go through its theory. Capital expenditure is an expenditure just like the purchase of a non-current asset. It's a big in amount. Purchase of any non-current asset is a capital expenditures. Whereas revenue expenditures are day-to-day expenditures which has to incur on regular basis. Day-to-day expenditures are called revenue expenditure. Capital expenditures is non-recurring, no need to bear again and again, no need to bear again and again, but these are recurring expenditure. Just like rent, you have to pay it again and again. Stationery, the cleaning, the salaries and wages of the people, you have to pay again and again, every month, every quarterly, every monthly, or every year. Insurance expense has to pay every year. So ongoing basis pe jo aapko pay karna hai wo aapke revenue expenditure. Revenue, we are talking about expenditures. Kharche, ye kharchon ki baat ho rahi hai. Kharche do tarah ke hote hain, capital kharche aur revenue kharche. Kharche padha raha hu beta main. एक्सपेंडिचर टाइम पे आए तो और अच्छा रहे. ये एक्सपेंडिचर की कैटेगरीज हैं. ये दो ब्रॉड कैटेगरीज हैं हमारे एक्सपेंडिचर्स की. एक्सपेंडिचर्स कैपिटल ऑफ कोर्स इन्वेस्टमेंट ऑफ द ओनर होती है. हम वो नहीं पढ़ रहे अभी. कैपिटल नहीं पढ़ रहे, कैपिटल एक्सपेंडिचर पढ़ रहे, बड़े खर्चे. रेवेन्यू का मतलब कमाई होती है, लेकिन हम रेवेन्यू नहीं पढ़ रहे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पढ़ रहे, छोटे खर्चे. सो देयर आर टू फर्दर पॉइंट्स, बिग इन वैल्यू, स्मॉल इन वैल्यू, लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म. नाउ द लास्ट they may increase value of existing non-current asset. Very important. वो non-current asset जो आपके पास पहले से पड़े हुए हैं, पहले से मौजूद हैं, आप उन पर खर्चा कर रहे हो और ऐसा खर्चा कर रहे हो जिससे उसकी वैल्यू बढ़ रही है. Whereas
they maintained value, you may say efficiency, or life of existing non-current asset. We may merge point number 3 and 4. They have somehow same nature, is it? Yes. Big in value or short term in nature? They somehow have the same sort of meaning. We will make point number 4 to this one. So think about the examples. Think about their example. वो खर्चे जिसे करने से वैल्यू बढ़ रही हो, या वो खर्चे जिसे वैल्यू कम हो रही हो. बिल्डिंग है आपके पास, बिल्डिंग पे क्या खर्चा करोगे वैल्यू बढ़ जाएगी. पंखे लगा दो वैल्यू बढ़ जाएगी. रीपेंटिंग कराने से मेंटेन होती है, रेनोवेट कराने से मेंटेन होती है. आपको तो ज्यादा पता है, बच्चे पता है आजकल क्या कुछ कर देते हैं. तुम बार बार पेंट करा रहे हैं, बार बार वैल्यू बढ़ती रहेगी. आपके स्कूल के प्रेमिसेस बार बार डेकोरेट हो रही हैं, या बार बार उन पर पेंट कराया जा रहा है, क्या उनकी वैल्यू बढ़ते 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 बहुत बढ़ जाएगी? जी नहीं, सेम रहेगी. एडिशन कर दें, जस्ट लाइक एडिंग एक्स्ट्रा फ्लोर. डबल स्टोरी है, ट्रिपल स्टोरी, वैल्यू बढ़ जाएगी. कैपिटल एक्सपेंडिचर. लेकिन रीपेंट, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. रेनोवेट, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. रीडेकोरेट, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. गाड़ी सर्विस कराने ले गए सर्विस स्टेशन, खर्चा है. कैपिटल रेवेन्यू, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. बार बार होता है भाई, मेंटेन होता है. ऑयल चेंज करा दूं, वैल्यू बढ़ जाएगी. वैल्यू बढ़ जाएगी, ऑयल चेंज करा रहा हूं. पंचर लगवा के आज अब्बा ने कह दिया, वैल्यू बढ़ गई. नहीं भाई, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है. तो आपको सोचना पड़ेगा, एडिशनल एसेट है वो, एडिशनल नॉन करंट एसेट है, फिक्स्चर्स में आता है. बिल्डिंग से ताल्लुक नहीं है ना सर. मैं एसी लगवा दूं बिल्डिंग में, ओ भाई बिल्डिंग का एसी से क्या ताल्लुक. एसी एक अलग एसेट है. सर जनरेटर लगवा दूं, वैल्यू बढ़ जाएगी बिल्डिंग की. उसका एसेट ही अलग है वो भाई, उसे क्यों मिक्स कर रहे हो. वो एसेट ही अलग है. जनरेटर एक अलग एसेट है, बिल्डिंग एक अलग एसेट है. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, दीज आर अवर नॉन करंट एसेट, वेयर एज दीज आर अवर सिंपल. सारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, रेंट, सैलरीज, इंश्योरेंस, रीपेंटिंग, ऑयल ऑफ द कार, पेट्रोल ऑफ द कार, ये सारे क्या है हमारे एक्सपेंसेस हैं. लेकिन मशीन खरीदना, इक्विपमेंट खरीदना, या बिल्डिंग का एक्स्ट्रा फ्लोर बनाना, इंजन चेंज करवा देना, कैपिटल एक्सपेंडिचर. इंजन क्या नई गाड़ी का चेंज कराते हो? जब बहुत पुराना हो जाए, दकिया नूसी हो जाए, वेल वर्केबल ही ना हो, तब जाके चेंज होता है. 15 साल, 18 साल, या 20 साल, या 25 साल बाद, उसके बाद उसकी वैल्यू क्या हो जाती है? एक्सटेंट. अगर बॉडी सही है गाड़ी की, सिर्फ इंजन का मसला है, तो हम इंजन चेंज करा के उसकी लाइफ को क्या कर देते हैं? एक्सटेंड कर देते हैं. दैट इज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर. समझ गया. Okay, another thing in capital expenditure, very important, further important point hai. This is relevant to
relevant to purchase of non-current asset. Purchase of non-current asset. Not only the purchase of asset is a capital expenditure, but all those necessary expenditure required to make the asset workable, they are added to the asset value. They are to be treated as capital expenditure. All those initial expenses which are necessary to make the asset workable. Let me write again. All those initial expenses necessary to make the asset workable or operational, they are also capital expenditure. How, sir? Ji, sochein, ye capital expenditure kaise hain? Example, air condition. Bahut tez ho na tum, bahut tez ho Abdullah. Sardiyan chal rahi hain, AC khareedne chale gaye, rate kam hai na? AC saste chal rahe hain aajkal. लेकिन क्या एसी खरीदना खाली कैपिटल एक्सपेंडिचर है? खाली डब्बा वहीं पे रख दोगे दुकान पे? लगवाई, लगाना नहीं, लगवाई भी 3,000 रुपए लेता है इलेक्ट्रिशियन, बताए ना इनको. ट्रांसपोर्टेशन जी, एक्स्ट्रा ब्रैकेट लगता है उसका, ऑन ऑफ का बटन 850 का वो आता है. बचपन के अंदर याद है ना, तोता पालती थी अम्मी हमारी, ब्लैक कलर, वो ग्रीन कलर का तोता. बलाएं नहीं आ जाए, खुदा ना खासा बलाएं आएंगी तो तोता मर जाएगा घर पे आने वाली बला. ये रिवायत है, अल्लाह माफ करे. तो वो घर पे आने वाली बला वो ले लेता है तोता, अल्लाह माफ करे. ऐसी कोई रिवायत हमारे यहाँ इस्लामिक इस्लाहत में तो नहीं है, लेकिन लोगों की अपनी फैनाई भी है. एनीहाउ, तो वो जो छोटा सा वो जो लगाते हैं ना सर्किट ब्रेकर, तो अगर फ्लक्चुएशन होती है लाइट में, तो बजाय एसी को अफेक्ट होने के वो जल जाता है, वो खराब हो जाता है, वो अलग से आता है 800 रुपए. सो ऑल दोज इनिशियल एक्सपेंसेस विच आर नेसेसरी, आपका एसेट जब तक चालू ना हो जाए, वो एसी घर में आकर हवा देना शुरू ना कर दे, तब तक कि सारे खर्चे एसेट का पार्ट बनेगा, एसेट की कॉस्ट में एड होगा. आपने गाड़ी खरीदी, उसके रजिस्ट्रेशन चार्जेस, इंश्योरेंस भी आजकल आपको पता है इंपॉर्टेंट हो गया है. एनी हाउ, वैसे इंश्योरेंस को हम पार्ट नहीं बनाते एसेट की कॉस्ट का. अगर बैंक से ली हुई गाड़ी है तो बैंक तो लाजमी ऐड करवाता है इंश्योरेंस. इंश्योरेंस से बगैर बैंक आप गाड़ी लेने ही नहीं देगा लीज पर. रिस्क है ना यार, रिस्क है इसमें बैंकर का, क्योंकि पैसा बैंकर का लगा हुआ है. आप बोलो नहीं मैं बहुत इस्लामिक हूँ तो बैंक से क्यों ले रहा है भाई, घर चला जा. एक तो फतवे झाड़ने बहुत आते हैं लोगों को, हमारे यहाँ बड़े बड़े मुफ्ती इकराम बैठे हैं, वो फतवा दे रहे हैं. मिजान बैंक चल रहा है, पूरा बैंक इस्लामी चल रहा है, सब इस्लामिक फैक्टर, सब इस्लामिक हैं. अभी बड़ी जबरदस्त बात मैं आपसे शेयर करूं कि देखें, लड़ाइयों में पढ़ना ही नहीं चाहिए, अपना अपना काम सीधा सीधा करना चाहिए. इसके ऊपर हमारे पास एक छोटा सा फॉर्मेट भी रिलेवेंट है, जरा नोट कर लें. परचेज ऑफ नॉन करंट एसेट या कॉस्ट ऑफ एक्वायरिंग नॉन करंट एसेट, इस तरह कॉस्ट ऑफ एक्वायरिंग नॉन करंट एसेट. ये इसी जो मैंने पैराग्राफ लिखा है उसी से रेलिवेंट मैं बात समझा रहा हूँ. फॉर एग्जाम्पल, देर आर टू कॉलम्स,
सबसे पहले तो आप लिखते हो परचेज प्राइस, जिस प्राइस में वो आपको बेचना चाहता है उसे लिस्ट प्राइस भी कहते हैं। उसमें से हम ट्रेड डिस्काउंट माइनस करते हैं। सबसे पहले ट्रेड डिस्काउंट इज अ डिस्काउंट विच नेवर शोज इन द बुक्स। इसके बाद हम ऐड करते हैं वो सारी एडिशनल कॉस्ट विच इज नेसेसरी टू मेक द एसेट वर्केबल। इट्स अजान, वी आर गोइंग टू स्टॉप। So the additional cost required to bring the asset, it may include additional wiring. ये heavy machinery के लिए ज़रूरत पड़ती है, maybe generator के लिए, AC के लिए भी extra wiring आपको खींच के लेके आनी होती है meter से। Transportation. Transportation charges, installation charges, machinery को install करने के charges, insurance in transit, अगर कहीं बाहर से import हुई है तो import करने के दौरान उसे insurance भी करानी पड़ती है, insurance in transit, ये सब asset की cost का part बनता है, तब जाके बनता है ये कॉस्ट ऑफ नॉन करंट एसेट। ये सब कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ये सब एसेट की अमाउंट में ऐड होता है। Have a look some questions. Question number one. Purchase of. How do you think? Is it long term or short term? Long term. Yes, the first one is a capital expenditure, and you have to give the reason. I want the reason from you also. Capital expenditure. Why, sir? Purchase of any non-current asset. Purchase of any non-current asset is a capital expenditure. Second point. Carriage paid to bring the van in for the business. It is also capital expenditure. Why, sir? Because it's a new asset and necessary to make the asset workable. Necessary to make the asset. Do write the reason. जब तक वो आएगा नहीं तो आप इस्तेमाल कैसे करोगे? Number three, renovation, revenue expenditure. Since it is a regular expenditure, recurring expenditure. It's a recurring expenditure and will not add to the value and will not increase in value, not resulted in the increase in the value. Value addition to nahi hogi, property ki aapki value increase nahi hogi. Number four, electricity bill, revenue expenditure, you need to incur it again and again. Simply, it's small and regular. Small and regular. Number five, purchase of refrigerator for canteen. Interesting point. Refrigerator. Sorry.
Mr. Revenue Expenditure, my fellows, is the revenue expenditure. Okay, ye le. Maze kare aap. This is called joint expenditure. Yes, sir. सर इसमें दो चीजें आ रही हैं ना, आप गौर करें, इसमें दो चीजें आ रही हैं, रेफ्रिजरेटर भी खरीद रहा है और स्टॉक भी खरीद रहा है कोल्ड ड्रिंक का, सॉफ्ट ड्रिंक का। तो मशीन रेफ्रिजरेटर तो बार बार नहीं खरीदेगा, लेकिन सॉफ्ट ड्रिंक तो वो बार बार खरीदेगा। दोनों अलग अलग ज्वाइंट कहते हैं इसको, यही तो बता रहे हैं ज्वाइंट एक्सपेंडिचर है। इस पॉइंट में दो खर्चे हो रहे हैं, एक ही एंट्री में दो खर्चे हो रहे हैं, देखें पैरेलल खर्चे दोनों एक साथ हुए हैं। ये आपने प्रिंटर भी खरीदा, प्रिंटर के पेजेस भी खरीदे, तो दोनों कैपिटल एक्सपेंडिचर थोड़ी है। प्रिंटर के पेज तो खत्म हो जाएंगे, प्रिंटर के पेज आपको एहतियात करनी है भाई, प्रिंटर और पेजेस, इंक तो उसके साथ। नेक्स्ट टाइम जब इंक भरेंगे तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। पहली दफा में तो इंक भरी भराई आती है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, उसके बाद जब रिफिल करानी पड़ती है या टोनर नया लेना पड़ता है तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। प्रिंटर चेंज ही करना पड़ रहा है आपको, उसका टोनर नया लेना है, लिया है आपने, उसकी कार्ट्रेज मेरा पुरानी हो गई है, अब टोनर चलता है, कार्ट्रेज वो इंक उसमें कलर वाला जो होता है उसमें कार्ट्रेज चलती है। ज्वाइंट एक्सपेंडिचर आप इसे एक्सप्लेन करेंगे, रेफ्रिजरेटर इज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर, वेयर एज And stock of soft drink is revenue expenditure. Please kindly copy it clearly. The last but not the least, kindly tell me capital or revenue? Quick. Wages paid to the building contractor. Capital, joint capital, क्या सहन में आ रहा है? Revenue. Wages paid. Thank you very much. It's a capital expenditure. Since it is an expenditure on the construction of a stockyard. Reconstruction of the stockyard. बार बार नहीं होगा, reconstruction, renovation नहीं हो रही। So this was an example. You are supposed to do it from your home. The question number two, try it and identify capital and revenue expenditure. Thank you very much.